अपने यहाँ मिट्टी के बर्तन तो सबने देखे होंगे, लेकिन एक आदमी ने उसी मिट्टी से ऐसा काम कर दिया कि लोग बोले ये तो भाई चलती फिरती टेक्नोलॉजी है। गुजरात के मनसुख भाई प्रजापति मिट्टी के बर्तन बनाते थे। भूकंप में सब कुछ चला गया तो इस बंदे ने दिमाग लगाया और मिट्टी से फ्रिज बना दिया। बिल्कुल बिना बिजली का फ्रिज, सब्जी दूध दही 3-4 दिन तक सब ताजा रहेगा। और नाम रखा मिट्टी कूल। लोग उस पर हंसते थे कि भाई मिट्टी से फ्रिज बना दिया। एपीजे अब्दुल कलाम ने खुद उसकी तारीफ करी थी। आज वो फ्रिज इंडिया से लेकर यूके तक बिकता है। दिमाग अगर देसी हो ना तो तुम्हारे आगे दुनिया भी झुक जाएगी। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए अपने भाई को फॉलो कर लो यार।